हे गाइस हाय वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस कैसे हो आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक ऑक्सीजन मास्क के साथ में ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज। जी गाइस मैं इससे पहले एक शेयर कर चुकी हूँ, आप लोगों ने देखा होगा। मैं ऑक्सीजन मास्क के साथ में इसके साथ में एक ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज कर सकी हूँ कि वो मुझे रिक्वेस्ट की गई थी, तो रिक्वेस्टेड वीडियो था वो भी मैं उसके साथ। बट उसमें क्या था कि मैंने जैसे ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज किया था उसमें मैंने म्यूज़िक डाल दी थी। जब मैं ब्रेथ ले रही थी इससे तो मैंने उसमें एक अलग से म्यूज़िक डाल दी थी। तो इस बार मुझसे रिक्वेस्ट की गई है कि बहुत से लोगों ने किया है कि आप ये विदाउट म्यूज़िक होता तो और अच्छा लगता, विदाउट म्यूज़िक होता, म्यूज़िक ना होता तो अच्छा लगता, म्यूज़िक आप हटाइए, रियल ब्रेथ दिखाइए, जो रियल ब्रेथ ले रहे हो उसको दिखाइए। मतलब ऐसे-ऐसे मैं कमेंट करके बहुत सारे कमेंट आए। तो आज मैं यही करने वाली हूँ। आज मैं कोई भी म्यूज़िक नहीं डालूँगी इसमें, ये ऐसे ही चलेगा। जैसे ही चलने वाला है, मतलब मेरी रियल ब्रेथ आपको सुनाई देगी। मैं कोई साउंड को ऐड नहीं करूँगी, सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी ब्रेथ सुनाई पड़ेगी आपको। तो इसके साथ मैं करने वाली हूँ आज फिर से मैं चैलेंज ये ब्रेथ होल्डिंग वाला। ब्रेथ होल्डिंग तो नहीं है, ब्रेथ होल्डिंग नहीं है, ब्रीथिंग बोल सकते हो आप। ब्रीथिंग चैलेंज है सिर्फ, ब्रेथ होल्डिंग नहीं। ब्रेथ होल्डिंग में क्या होता है, सांस रोकनी पड़ती है। इसमें सांस कहाँ से रुकेगी? दो दो होल है इतने बड़े बड़े से, कहाँ से सांस रुकेगी? तो इसमें ब्रेथ तो नहीं रुकने वाली, ये सिर्फ ब्रीथिंग चैलेंज होगा, सांस लेने वाला चैलेंज है ना। तो ये वो चैलेंज है सिर्फ। सो गाइस मैं कैसे करती हूँ मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। और हाँ, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करते हो तो मुझे लगता है कि आप लोगों को अच्छा लग रहा है। तो इसीलिए आप लोग ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मुझे लगता है कि हाँ, आप लोगों को पसंद आ रहे हैं ये सारे चैलेंजेस, तो इसीलिए लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा। चलो गाइस ज़्यादा लेट नहीं करते और स्टार्ट करते हैं आज का चैलेंज। देखते हैं कैसे करना है। रियल ब्रीथिंग साउंड, ठीक है। आज मैं कोई म्यूज़िक साउंड नहीं ऐड करने वाली, ना ही कुछ और म्यूज़िक ऐड करने वाली। आज मैं रियल ब्रीथिंग साउंड आप लोगों को सुनाऊँगी, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइस, ये भी देखूँगी कि मैं कितनी देर तक कर सकती हूँ, ठीक है। लंबी लंबी वाली ब्रेथ ले रही हूँ और कोई छोटे छोटे नहीं, लंबी लंबी ब्रेथ ले रही हूँ, तो देखती हूँ कितनी देर तक मैं कर सकती हूँ। ओके गाइस। तो ये मैंने किया, ये चैलेंज
ब्रीथिंग साउंड के साथ में। ये गाइस था एडल्ट वाला मास्क, तो अभी मैं सोच रही हूँ एक चाइल्ड वाले मास्क भी करती हूँ, क्योंकि चाइल्ड वाला मास्क क्या है ना कि थोड़ा सा छोटा है, तो वो मेरे पूरा यहाँ से बैठेगा। ये एडल्ट वाला है तो पूरा फेस पे आ रहा है, तो नीचे तक जा रहा था, और एडल्ट वाला बहुत छोटा सा है। तो मैं सोच रही हूँ एक बार एडल्ट वाले से भी करके देखती हूँ, ठीक है। एडल्ट वाले से इसे पहले मैं रिमूव करके अपने एडल्ट वाले में ऐड कर लेती हूँ। मैंने ऐड कर लिया और मैं आप लगाने वाली हूँ एडल्ट वाले से निकाल के मैं चाइल्ड वाले में लगा लिया है। तो अब मैं चाइल्ड वाले में लगा कर देखती हूँ कि कैसे करती हूँ, क्योंकि ये तो मेरे फेस पे पूरा का पूरा चिपक जाएगा और अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। ये देखो, ये पूरा आप लोग देख सकते हो कि ये पूरी तरह से इसमें अच्छे से पूरी सांस सच में रुक रही है, कि बस यही इस अगर ये बंद हो जाएंगे तो बिल्कुल से सांस बंद हो जाएगी। इससे ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज हो सकता है। तो ये खुले हैं तो इससे थोड़ी बहुत एयर जा रही है, तो अच्छे से चैलेंज हो रहा है। इसके खुले होने से अच्छे से सांस अंदर जा रही है, अच्छे से हो रहा है, तो इससे ब्रेथ होल्डिंग नहीं हो रहा है। अगर ये दोनों बंद हो जाएंगे तो चारों तरफ से ये बंद हो गया है, तो इससे ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज हो सकता है, तो इससे सांस रुक सकती है। तो अभी मैं सिर्फ ब्रेथिंग चैलेंज कर रही हूँ, ब्रेथ होल्डिंग चैलेंज नहीं कर रही हूँ। तो मैं सांस लेना दिखाना है, अपनी अपनी रियल वाली ओरिजिनल साउंड जो है ब्रेथ की वो करनी है, तो मैं वो कर रही हूँ। कैन सी गाइस, यहाँ पे निशान बन जाता है इसका। ये कस कर लगाना पड़ता है ना, तो इसका निशान बन जाता है, और शायद कैमरे में अच्छी तरह से नहीं दिख रहा है, पर मुझे यहाँ पे दिख रहा है।
सो गाइस ये था मेरा आज का चैलेंज, एक चाइल्ड मार्क्स के साथ में और एडल्ट मार्क्स के साथ में, दोनों के साथ में मैंने किया। कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके, और हाँ आई होप आपको पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने दोनों के, और पता है बीच में मैंने शायद 2 मिनट्स के लिए ब्रेथ होल्डिंग भी किया था। मैंने इससे रोकी थी, इसको मैंने बंद कर दिए थे, दोनों होल्स जो हैं मैंने बंद कर लिए थे। सो गाइस इसलिए ब्रेथ होल्डिंग भी हो गया था, और मैंने ये चैलेंज तो किए ही हैं जो ओरिजिनल अपनी ब्रेथ के साथ में डालना था। सो गाइस आई होप आप लोगों को पसंद आया हो, कैसा लगा मुझे जरूर बताइए कमेंट करके, और लाइक जरूर कर दीजिएगा गाइस, और हाँ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आप लोगों के मेरे जितने भी वीडियोस अपलोड करूँ उसका नोटिस तुरंत आ पाए। ओके गाइस, तो चलो मिलते हैं अभी नेक्स्ट चैलेंज के साथ में, किसी इंटरेस्टिंग चैलेंजेस के साथ में। ओके सो तब तक सी यू अगैन, बाय बाय।